देखल पूरा दबाते जाते पूरा। अभी ज्ञान चौक पहुँच गली। कर हमके जाके है 8 नंबर बहुत बढ़िया एक मिस्त्री हमार भाई आए जकर नाम है संजय टप्पो। जाने माने बहुत बारे हैदराबाद में कमात रहे ग्रेज लेल बड़े बड़े जहाँ गाड़ी में मतलब सर्विसिंग हल लेल तो बहुत अच्छा आदमी ही के भैया ही के पैसा भी छोड़े ना, पैसा भी मतलब डिस्काउंट करेला तो जात ही हमें बनवाए के लगिन गाड़ी। इतना बड़का गाड़ी वरुण मैं पहुँच गए एखन एलोड्राम बटे इन्हें जाए सीधा हमारा एलोड्राम एयरपोर्ट। कहीं जाके ना खे कप्टर में बैठक ना खे कि एरोप्लेन में बैठक ना खे हमको जाएगा सीधा। इधर लगा ये पर मुझे ठीक है तो नवा लगा रहा लेकिन ये हो गया ये कर चलते चैन कर चलते नहीं चैन खा जल्दी पूरा ये हो जाए एक चैन खराब होला तो सब के खा दे बज घा देखे सब अच्छा रह चाहिए नहीं। रखा जाएगा नवा खाना के लौकी के हाँ रुक नवा लॉक रहे जो है हार नहीं नखे नहीं नखे जॉइंट नखे फलक पड़े तो एक जॉइंट नहीं है लेकिन तो बाहर से लगा रखा नहीं कर जॉइंट रहे एक बार ओरिजिनल लगा रहा तो कर में भी जॉइंट नहीं रहे लोकल वाला में खाली रहे यहाँ दिक्कत नहीं जॉइंट रहता है साइंड हो जा रहा था ना सलेंसर निकला पड़ी भूख लगा कि ना 12 बजे नहीं तो भूख लग रहा है साला वो रहने जब तुमको 12-11 बजे भूख लगता है हाथ धोता जाके हाँ आज तो साला 2 बजे भूख लगा नहीं कैसे 1:30 बज गया कितना बजना था सब भाई गए पूरा कितना का पूरा सैंक्शन हो जाएगा क्या सब बंद करें अच्छा ये स्पेयर पार्ट दुकान है ब्रेक तो ओरिजिनल है ब्रेक से
मोबाइल फोन के लगाओ थोड़ा केस में लगा मोबाइल के हाँ खुश करवावे मालिक के मालिक की खुश करावे जो डेली खुश रही और ठीक नहीं लगी तो आज करवा दे कहीं दुख करवावे ये डेली खुश नहीं रहती तो मालिक को नो डेली लगा इस तेल ठीक है मोबाइल लगा ले कि नहीं लगा ले खुश रहे खुश रहे बादल और खुश हो जल्दी के नहीं सिरा है नहीं ब्रेक से हाँ से पूरा एक से प्लान हो जा रहा है ठीक हो चले जाना जा साउंड हो जाए तो हमारे एखन लोचा हो जाए ये जौन सिलेंडर है आगे का डिस्क ब्रेकर ये पूरा जाम हो जाए खुला तो ना कि अंदर नहीं जाता कि नहीं निकला था बाहर तो एखन ही आए नहीं स्प्रे मार के देखा रस टूस्ट कर खुल जाए तो बढ़िया बात है कि नहीं तो नया लगी आगे ही बहुत ही दिक्कत देते रहे आज के फुल एंड फाइनल करके जाए का है तो थोड़ा अपनी हल बना तो आई ठिन यहाँ रस टूस्ट पेंट उठाल तो यहाँ लिक्विड उक्विड है यहाँ डाल के देखा बानी हल बानी हमार गाड़ी एखन बन के सिराए गलक पूरा अंधार हो गला कि नहीं देखत रहा पूरा बहुत मुश्किल में बन है गाड़ी का बहुत मुश्किल पूरा लास्ट पोजीशन में एखन बना बनो के जिसनो तिसनो बना करके रेडी कर दिली और एखन डायरेक्ट घर जाप मैं तो अभी भी आ जाए का के है ना चाउमीन बताओ का चाउमीन के इसके चिकन चाउमीन भानाक भीड़ पूरा देख टंगा टंगा क्या है छोड़ी मन तो छोड़ी मन आगे मन तो अरे भाई चिकन चाउमीन आ गला दहा खा ले इके तो नहीं खाई किसे भाई हाँ मोर और खाली मोहित हाँ तो कुछ देखलक नहीं दे खुश देखा रे भाई कैसा दिखा था पूरा चिकन चाउमीन हम एक राउरकेला में और एक निकले कला रही कि मोहित के बटे याद आ गया काम तो गाड़ी के पार्ट्स लगे का है बजाज प्लाटिना के और एक अंदर पड़े तरह दुकान उकान बंद कर दिले लेकिन एखन मोहित ले जा है एकला है ले क्या होते साइन और दुकान तो बंद कर दे आगे शटर डाउन कर दे हैं फिर भी घुस हो तो भीतरे अब सामान देवत है कि नहीं तो प्लाटिना गाड़ी के आगे कर हेडलाइट कवर की का लाने के जाए बहुत जल्दी राउरकेला तो बंद हो गया दुकान खाली बंद हो जाएगी पता नहीं बाकी सब तो खुला है सब बटे खाली पास दुकान खाली बंद कर दिले शायद तो मैक्स बहुत भयानक केक फेक खाना पीना मन मिलल है ये तो आप कर देखा सुपर मैक्स देखे कहें बहुत भयानक भीड़ वाला अब बहुत अच्छा अच्छा केक मन मिलेगा एक सामने में आया है चावला ऑटो तो मिल गया भाईजार आगे कर प्लाटिना बजाज मोहित एखन कॉलेज जाई इकरे में जाबे पैसा बचे पेट्रोल पैसा तो पेट्रोल बहुत दाम है ना सुंदर सुंदर छोड़ी मन भी है छोड़ी मन को देख के तो मजा आ जाते हैं मोहित के पहले इतना देर यहाँ बैठ लिया है और खड़ा है देखा बोले अजीब बात हाँ बारह क्या कर रही है खराब रहेगा निकल तू किस में खड़ी है निकल निकल ये का है मीटर खोल दो चल घर जाए खोल बैठे का कितना हुआ 12:40 1240